होली कब है? कब है होली? कब? एक्चुअली लेट्स स्क्रैच दैट। किसकी है होली? कैसी है होली? बॉलीवुड को ना होली से बहुत प्यार है। चलो होना भी चाहिए, इतने फिल्मों में इतने तरीकों से खेली गई है होली। पर कंसेंट का क्या? अर्ज किया है, ओरिजिनल नहीं है, पिकिंग वर्बेटिम फ्रॉम बद्री की दुल्हनिया। बेबी बड़ी भोली है, बेबी की रंग दी चोली है, अंग्रेजी में खिटपिट मैडम री। Here's the thing, बहुत केसेस में होली का जो था पॉइंट वाज यूज्ड एज अ प्लॉट पॉइंट आल्सो इन फिल्म्स। फॉर इंस्टेंस, आखिर क्यों और सिलसिला में होली के गानों में ही तो अफेयर वगैरह का खुलासा हो जाता है। देन देयर्स कटी पतंग। द वेरी आइडिया ऑफ हैविंग अ विडो पार्टिसिपेट इन होली वाज कंसिडर्ड रेवोल्यूशनरी फॉर दैट टाइम, क्योंकि पहले नहीं देखा जाता था फिल्मों में। बट इवन देन द होली का सॉन्ग इन अमर प्रेम इज लिटरली कॉल्ड आज ना छोड़ेंगे। But that's something we've been seeing for decades now. Decades. I checked. Bollywood's track record of portraying consent in scenes shot during Holi isn't great. ऐसा नहीं है कि उसके बाहर उतना कुछ हमारा ट्रैक रिकॉर्ड अच्छा है, but anyway, Exhibit A. What is going on here? And this is something that keeps happening. Usually, a woman is surrounded by a lot of men. One of them is the love interest, the saiya, the sajan, the rang rasiya, if you will. Most times, the women are saying no वेरी क्लियरली। होली के पीछे का मिथोलॉजी जो है इज काफी एक्सटेंसिव, पर दो चीजें मेजरली दिखती हैं पॉप कल्चर में। एक है हिरण्यकश्यप, होलिका और प्रहलाद की स्टोरी, एंड देन देयर इज द लोर बिहाइंड कृष्णा एंड राधा। बॉलीवुड में मोस्टली द लैटर कैन बी सीन, और इसलिए एट सम पॉइंट द फेस्टिवल ऑफ कलर्स आल्सो बिकेम द फेस्टिवल ऑफ लव। बहुत जगह तो होली के लिरिक्स में होता है ना, मुझे अपने ही रंग में रंग दीजिए। वाह वाह वाह। पर ये लव का मतलब थोड़ा सा स्क्यूड है। लव और लड़कपन और ये नटखट हरकतों के चक्कर में मोस्ट ऑफ दीज सॉन्ग्स नॉर्मलाइज शेयर हरासमेंट। मोस्ट ऑफ दीज सॉन्ग्स फॉलो अ टेम्पलेट। द वुमन सेज the man or men don't listen and eventually she just starts playing holy with them. ये वही बात हो गई ना कि तुम्हारी नाह में भी हाँ छुपी हुई है, which even the most basic reading of consent will tell you is not true. And 9 out of 10 times the women are drenched from head to toe. Lyrics like भिगो दो मेरी चोली are commonplace. बॉलीवुड का तो फेवरेट ट्रोप है ये कि बारिश हो या होली, यूज वाटर टू सेक्सुअलाइज women. Some songs were like, why choose one when you can have the best of both worlds? On the other hand, movies like Dar and Damini have portrayed a more sinister side to the celebrations. But still, speaking of Dar, फिल्म ही ऐसा है कि एक आदमी है who is so obsessed with this woman that he has no concept of consent. You would think कि इस फिल्म में फिर कोई ढंग का होली का गाना होगा। No, ऐसे कैसे? रपट लिखा दो थाने में, हम भर देंगे जुर्माना are actual lyrics of the song. लहू मुलक गया from रामलीला or the songs from Hello Brother, Toilet एक प्रेम कथा and नदिया के पार are some examples. इनमें भी कहीं ना कहीं कुछ tropes और problems है, पर I am just trying to give you some hope. Sometimes it's agency, sometimes it's equal opportunity भागना and रंग लगाना, but you get the drift. ऐसे लोगों को जबरदस्ती रंग लगाना is already not okay. पर मेन इशू ये भी है कि the normalization of harassment goes beyond the screen. हर साल होली के वक्त सोशल मीडिया और न्यूज़पेपर में केसेस दिखते हैं of women being eve teased and harassed under the garb of Holi. And yet, in most cases, women are the one removed from the spaces. कभी कभार when people protest to a violation of their personal space, people either say बुरा ना मानो होली है और make them feel bad for quote unquote ruining the fun. At the end of the day, जब होली खेलना है तो पूछ तो लो कि आपके आसपास वालों को खेलनी है कि नहीं खेलनी है। Also, जबरदस्ती हो या in extreme cases harassment, होली की वजह से मतलब नहीं बदल जाता। तो खेलो खेलो खेलो, रंग बरसे तो बरसे, पर पूछ के बरसे। एंड प्लीज रिमेम्बर, कंसेंट कंसेंट कंसेंट। Do me a favor, let's play Holi.